हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे लैपटॉप एंड कंप्यूटर में अगर आप ईयरफोन कनेक्ट करते हैं और आपके ईयरफोन में साउंड नहीं आता है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, सो देखिए, अगर आप वायर वाला हेडफोन यूज़ कर रहे, ईयरफोन यूज़ कर रहे जो आपको 3.5 mm जैक वाला रहता है, अगर आप उसे यूज़ कर रहे हैं और उसके में अगर आपको साउंड नहीं आता है तो इसमें आप क्या कर सकते हैं कि आप सिंपल अपने स्टार्ट पे राइट क्लिक करिएगा, देन आपको डिवाइस मैनेजर पे क्लिक करना है। डिवाइस मैनेजर में जाने के बाद आपको यहाँ पे देखिए, अगर आप 3.5 mm जैक वाला यूज़ कर रहे तो उसके लिए आपको साउंड इनपुट एंड आउटपुट पे क्लिक करना है, लेफ्ट एरो पे। अब यहाँ पे आपको हेडफोन का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करिएगा लेफ्ट एक बार, देन आपको राइट क्लिक करना है, यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे आपको जाना होगा इसके, देन आपको ड्राइवर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपडेट ड्राइवर पे क्लिक करना है। सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको शो करेगा द बेस्ट ड्राइवर्स फॉर योर डिवाइस आर ऑलरेडी इंस्टॉल्ड। ओके, सेकेंड आप क्या करिएगा यहाँ पे कि आपको अगर ये तरीका काम ना करे तो आपको ऑडियो इनपुट्स एंड आउटपुट्स में आपको राइट क्लिक करना है, स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंज पे आपको क्लिक करना है। ओके, तो अब आपने ट्राई किया, उसके बाद आपको अपने पीसी को रिस्टार्ट करना है, फिर आप लोग ट्राई करें, हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। या फिर अगर आप लोग ब्लूटूथ वाला हेडफोन यूज़ कर रहे हैं, उसमें अगर आपको साउंड नहीं आता तो यहीं पे आपको ब्लूटूथ में लेफ्ट एरो पे क्लिक करना है, रियल टेक ब्लूटूथ एडाप्टर पे आपको लेफ्ट क्लिक करना है एक बार, देन आपको राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज़ पे आपको क्लिक करना है, देन आपको दिस डिवाइस इज वर्किंग प्रॉपरली आपको शो करेगा। देन यहाँ पे आप एडवांस्ड पे क्लिक, ड्राइवर पे क्लिक करिए, अपडेट ड्राइवर पे क्लिक करना है, सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स पे आप क्लिक करें, द बेस्ट ड्राइवर्स फॉर योर डिवाइस आर ऑलरेडी इंस्टॉल आपको शो करेगा। ओके, अब आप लोग ट्राई करें, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। देन लास्ट सॉल्यूशन, आप स्टार्ट पे क्लिक करिए, देन आपको सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको क्लिक करना है सिस्टम पे। ओके, सिस्टम पे जाने के बाद जो है आपको क्लिक करना होगा ट्रबल शूट पे। हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको ये फीचर मिलेगा। विंडोज़ 11 में अगर आप यूज़ करें विंडोज़ 11 तो आप काफ़ी आसान तरीके से देख सकते हैं वीडियोज़ के माध्यम से, और अगर आपके पास विंडोज़ 10 है, 7 है, 8.1 है तो आप सर्च कर सकते हैं ट्रबल शूट। यहाँ पे हम अदर ट्रबल शूटर्स पे क्लिक करेंगे, देन यहाँ पे हम ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा, हम रन पे क्लिक करेंगे। ओके, रन पे क्लिक करने के बाद में ऑडियो से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम हमें रहेगी वो यहाँ पे हमें शो करेगी ट्रबल शूट के माध्यम से, और हम डायरेक्ट यहाँ से सॉर्ट आउट कर सकते हैं। सेकेंड, अगर आप ब्लूटूथ वाला हेडफोन यूज़ कर रहे हैं, उसमें प्रॉब्लम आता है तो ब्लूटूथ पे आपको रन पे क्लिक करना है और आप यहाँ से भी प्रॉब्लम को डायरेक्टली सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ये मेथड का आप लोग यूज़ करिए, डेफिनेटली आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ओके, टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।